वीडियो लाइक करो तमारा मित्रों दोस्तों ने शेयर करो तो विषय हिंदी त्रिजु इकाई जरा मुस्कुराइए तो विद्यार्थी मित्रों प्रश्न एक सामयिको अखबारों में से चुटकुले पढ़िए और उन्हें काटकर नीचे दिए गए बॉक्स में चिपकाइए तो मित्रों लखेलू चे राम मैंने साबुन से अपना शर्ट धोया और अब मुझे वह छोटा हो गया है श्याम तुम भी उसी साबुन से ना लो फिर वह शर्ट तुम्हे फिट हो जाएगा मास्टर जी कॉपी छुपा लो पीछे वाला देख रहा है पप्पू देखने दो सर मैं अकेला फेल नहीं होना चाहता पापा आज के टेस्ट में तुम्हारे कितने नंबर आए छोटू मोटू से बीस नंबर कम पापा अच्छा मोटू के कितने नंबर आए छोटू बीस नंबर विद्यार्थी मित्रों आ ना सरस मजाना तुम्हारे वीडियो जोवा होय धोरण छना तो धोरण छना तमाम विषयना વિડિયો લેક્ચર આપણી વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી તમને પ્રાપ્ત થશે જેમાંથી ત્રણથી બાર ધોરણના તમામ વિષયના વિડીયો લેક્ચર મળશે ત્રણથી બાર ધોરણના સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી પેપરો એકમ કસોટી સ્વાધ્યન પોથી પ્રોજેક્ટ બુક આ બધું જ વિદ્યાર્થી મિત્રો વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાંથી તમને મળી જશે તો ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર જઈને ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાં જઈને એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી ઓપન કરશો એટલે પેજ ખુલે એમાં મોબાઈલ નંબર નાખી સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણ થી બારમાં ત્રણ થી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરી વિષય પ્રમાણે પાઠવાય જ વિડિયો જોઈ શકું ગણિત ગુજરાતી આસપાસ સોરી વિજ્ઞાન હિન્દી ઇંગ્લિશ સામાજિક સંસ્કૃત વગેરે ओके okay? चलो विद्यार्थी मित्रों टीचर इतने दिन कहाँ थे स्कूल क्यों नहीं आए भोलू मैं मुझे बर्ड फ्लू हो गया था टीचर पर ये तो पक्षियों को होता है इंसान को नहीं भोलू आपने इंसान समझाई कहाँ रोज तो मुर्गा बनाती हो है ना प्रश्न बे स्कैन करके मजेदार चुटकुले सुनिए और पसंद आया हुआ एक चुटकुला लिखिए श्रद्धा डॉक्टर साहब आपको टांके लगाने आते हैं डॉक्टर हाँ आते हैं सरदार तो मेरे चप्पल में टांके लगा दो टूट गई है डॉक्टर बेहोश हो गया प्रश्न तीन ठहका मारकर हंसो और सौ साल जियो कैसे इस विषय पर कक्षा में हुई चर्चा के आधार पर आठ दस वाक्य लिखिए शिक्षक रमेश ठहका मारकर हंसना किसे कहते हैं रमेश सिक्स गुरुजी खूब और जोर से हंसने को ठहका मारकर हंसना कहते हैं मधुर इसे अट्ठहास भी करते कहते हैं शिक्षक मधुर क्या तुमने किसी को ठहका मार कर हंसते हुए देखा है मधुर गुरु जी मेरे दादाजी तो रोज ही ठहका लगाते हैं शिक्षक उनकी उम्र क्या है मधुर गुरु जी वे पचास वर्ष के हैं और बिल्कुल स्वस्थ है वे कोई कसरत भी नहीं करते शिक्षक अरे ठहका मारकर हंसने से मन के सारे तनाव दूर हो जाते हैं और श्वसन तथा पाचन तंत्र का व्यायाम भी हो जाता है ये अंग स्वस्थ रहने के से ही व्यक्ति दीर्घ जीवी बनता है इसलिए दिन में एक बार तो हमें ठहका मारकर हंसना चाहिए प्रश्न चार उदाहरण के अनुसार शब्दों का चार चार वाक्यों में प्रयोग कीजिए घर मेरा घर सूरत में है मुझे अपना घर बहुत पसंद है मेरे घर में तीन कमरे हैं मैं अपना घर साफ रखता हूँ जंगल मेरे गांव के पास जंगल है जंगल में कई सारे पशु रहते हैं जंगल पर्यावरण को शुद्ध रखता है हम जंगल में घूमने जाते हैं मुझे जंगल बहुत पसंद है डॉक्टर डॉक्टर हमें दवाई देते हैं मेरे चाचा जी डॉक्टर है बीमार को डॉक्टर के पास ले गए हमारे हमारे घर के पास डॉक्टर रहते है दादाजी को डॉक्टर ने मीठा खाने से मना किया है पाठशाला मेरी पाठशाला सुंदर है मुझे पाठशाला जाना अच्छा लगता है मेरा भाई पाठशाला में पढ़ाता है मेरे पुलिस मैं बड़ा होकर पुलिस बनना चाहता हूँ पुलिस ने चोर को पकड़ लिया मेरे घर के पास पुलिस स्टेशन है बच्चों को पुलिस से डर लगता है चोर को पुलिस उठाकर ले गई प्रश्न पांच मुहावरों का अर्थ देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए नेक रास्ते पर चलना सही रास्ते पर चलना संत ने सबको नेक रास्ते पर चलने की सलाह दी फूला ना समाना बहुत खुश होना परीक्षा में पहला नंबर आने पर राहुल फूला ना नहीं समाया पीठ ठोकना साबासी देना कबड्डी में जीतने पर हमारे आचार्य ने सबकी पीठ ठोकी नाक में दम करना परेशान करना वाक्य बंदे ने गांव वालों की नाक में दम कर रखा था खून पसीना एक करना बहुत मेहनत करना महेश के पिताजी ने खून पसीना एक करके उसे पढ़ाया प्रश्न पांच नीचे दिए गए परिच्छेद में से मुहावरे ढूंढिए और उनके अर्थ देकर वाक्य प्रयोग कीजिए बराबर तो तुमते आंखों का तारा बहुत प्यारा गौरव अपनी मां की आंखों का तारा है कमर कसना अच्छी तरह तैयार होना मैंने भी प्रतियोगिता में जीतने के लिए कमर कस ली है ईद का चांद होना बहुत दिन बाद मिलना आजकल तुम ईद के चांद हो गए दिखाई नहीं देते आस्तीन का सांप कपटी मित्र मैंने मनोज पर पूरा विश्वास किया लेकिन वह आस्तीन का सांप निकला नजर चुराना किसी का ध्यान न जाए इस तरह काम करना अपराधी पुलिस की नजर चुरा कर भाग गया आग बबूला होना बहुत क्रोधित होना नौकर ने गुलदस्ता टूट जाने पर मालकिन आग बबूला हो गई नीचे दी गई कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए जो गरजते वो बरसते नहीं जो डिंग मारते हैं वे काम नहीं करते आसमान से गिरा खजूर में अटका एक के बाद एक विपत्ति में विपत्ति में फंसना जैसी करनी वैसी भरनी जो जैसा करते हैं से उसी के अनुसार फल भुगतना पड़ता है अक्कल बड़ी या भैंस शरीर बड़े होने की अपेक्षा अक्कल बड़ी होती है अपेक्षा से आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपाल अच्छा काम छोड़ काम छोड़कर महत्वहीन में लग जाना त्यार रेखांकित शब्दों के लिंग बदलकर वाक्य फिर से लिखे मेरे दादाजी यात्रा पर गए हैं मेरी दादी जी यात्रा पर गई है एक आदमी ने मुझसे कहा एक औरत ने मुझसे कहा है लेखक कहानी लिख रहा है लेखिका कहानी लिख रही है मेरी मालकिन का स्वभाव बहुत अच्छा है मेरे मालिक का स्वभाव बहुत अच्छा है बारिश को देखकर मोर नाचने लगा बारिश को देखकर मोर नाच मोरनी नाचने लगी जंगल में शेर दहाड़ रहा है जंगल में शेरनी दहाड़ रही है शेठ दुकान में बैठे सेठानी दुकान में बैठी है अध्यापक पढ़ रहे अध्यापिका पढ़ रही है पंडित रामायण सुनाने लगे पंडित रामायण सुनाने लगी लड़का दुकान के पास खड़ा है लड़की दुकान के पास खड़ी है સમજી બરાબર તો મિત્રો હાવભાવ માટે છે તો આ રીતે સરસ મજાનું સોલ્યુશન અહીં પૂર્ણ થાય છે તો ખાસ વિદ્યાર્થી મિત્રો ચેનલમાં નવા આવે તો હજી ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ્રાઈબ કરો वीडियो लाइक करो तमारा मित्रों दोस्तों ने शेयर करो ने कमेंट करो वीडियो केव लागो जैसे अपने टाइपिंग साथ मटीरियल आप शे तो अँ सुी राखी अस्तु जय हिंद जय भारत